कभी भी ठंडा पानी, मटके का पानी, फ्रिज का पानी, रात का रखा हुआ पानी वो ठंडा हो जाता है। यह है कभी भी तुलसी में मत डालिए, तुलसी कभी नहीं सूखेगी। और एक जब उसके ऊपर मंजरी आ जाती है तो उसकी मंजरी उतारते रहिए। तुलसी के ऊपर मंजरी ज्यादा समय तक के लिए बनी रहती है तो तुलसी सूख जाएगी। तुलसी की मंजरी उतारते रहे। आपको क्या करना है, जितनी भी मंजरी उतरती है उसको पूरा पानी में डालें और उस जल से महादेव का अभिषेक करें। पति और पत्नी में जिंदगी में झगड़ा हो जाए, जीवन में लड़ाई हो जाए, एक दूसरे के तलाक हो जाए तो चुनौती है। ये बजनी की बात के साथ